हेलो एवरीवन, वेलकम टू ऑल ऑफ यू। फाइनली यहाँ पे बीएसएससी कैंडिडेट के लिए अच्छी खबर है कि 12,140 पदों के लिए आप सभी का टाइपिंग टेस्ट यहाँ पे जो भी एग्ज़ाम कंडक्ट होंगे उसका तिथि यहाँ पे जारी कर दिया गया है। एक एक करके हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे कैसे आप लोग बेहतर स्कोर कर पाएंगे, उन सभी के बारे में हम लोग यहाँ पे जानेंगे। तो बिहार कर्मचारी चयन आयोग बीएसएससी ने परीक्षा के टाइपिंग टेस्ट का इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर है। बीएसएससी ने प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रवेश परीक्षा की प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हुए 13 जुलाई से टेस्ट लेने की घोषणा की है और इसके लिए पाटलिपुत्र स्थित टीसीएस की परीक्षा केंद्र बनाया जाना संभावित है। अब देखिए कि ये पटना में ही आपका होगा और आयोग की ओर से टाइपिंग टेस्ट लेने की तैयारी को भी अंतिम रूप से दिया जा रहा है। अब बहुत जल्द ही आपका यहाँ पे टेस्ट होगा और आप लोग जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके टाइपिंग टेस्ट का अभ्यास प्रतिदिन करें और इससे आपका ज़्यादा बेनिफिट ही होने वाला है। और किस फ्रंट पे देना है आप सभी को पता ही होगा, नहीं पता है तो ऑफिशियल नोटिस आज प्रकाशित कर दी जाएगी, अन्यथा आप लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ मैंने एक वीडियो बनाया है जो कि कुछ दिन पहले यहाँ पे अखबार में आर्टिकल आया था तो उसको मैं वहाँ पे कवर किया था। यहाँ भी दिया हुआ है, आप लोग देख पा रहे हो। टाइपिंग टेस्ट के लिए पहले ही अभ्यर्थियों को फॉन्ट, स्पीड व लेआउट की जानकारी दे दी गई है। बीएसएससी की ओर से 2014 में लगभग 2 दर्जन से अधिक विभागों 12,100 तो ये जो भी पद है उसके बारे में की गई है और इस परीक्षा में लगभग 18 लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। आयोग की ओर से पहली बार 29 जनवरी 2017 एवं 5 फरवरी 2017 को आयोजित जो भी यहाँ पे और इसका जो पीटी मेंस वगैरह हुआ था उन सभी की जानकारी दी गई है। 32 प्रकार के पदों पर चल रही है बीएसएससी ने ओर से 32 भाग, तो यही आपका है। और जो भी यहाँ पे अंग्रेजी के लिए, यहाँ पे हिंदी के लिए मंगल फ्रंट और अंग्रेजी के लिए किसी भी फॉन्ट का बाध्यता नहीं रहेगी। यहाँ पे देख सकते हैं बड़ी अपडेट है। तो आप लोग जो भी कैंडिडेट, और क्या है, जलवायु पदों के लिए शारीरिक सचिव ओम प्रकाश बताकर 8300, तो ये सभी अलग, इसका जो है कि टेस्ट नहीं हो जिसका, यानी कि 4353 पदों के लिए टाइपिंग टेस्ट नहीं होगी, जो कि यहाँ पे शारीरिक दक्षता और जो भी वनरक्षी और पुलिस विभाग के जो पद है इस सभी पर। तो बहुत जल्द यहाँ पे ऑफिशियल नोटिस आ जाएगा और अभी वेबसाइट भी वर्क नहीं कर रही है। तो रही बात कि कैसे आपका स्कोर बढ़िया कर पाए, तो आप लोग जितना ज़्यादा हो सके, अब मात्र 10 से 15 दिन आपके पास है और इसको आपको अच्छे से यहाँ पे बेनिफिट और अच्छे से यहाँ पे यूटिलाइज करके यहाँ पे आपको बेटर रिजल्ट देना होगा। उसके लिए आपको टाइपिंग टेस्ट पे फुल फोकस करने होंगे। और रही बात, एडमिट कार्ड वगैरह सब जारी किया जाएगा, तो वेट करें, बहुत जल्द ही ऑफिशियल नोटिस आ जाएगी, सब कुछ वहाँ पे क्लियर हो जाएगा। थैंक यू।